हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। अब बहुत अच्छी धूप निकली है। हाँ, धूप भी आया है। धूप निकली है क्या? मैं तो धूप में बैठी हूँ। आप सब भी धूप बैठे। मुझे तो ठंडा लग रही थी दोस्तों। धूप भी आ गई। अब मैं यहाँ पे थोड़ी सी बैठूंगी। फिर तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय बाय।